तो आपने कुछ ऐसे सिनेमैटिक साउंड इफेक्ट तो सुने ही होंगे जो कि एक बोरिंग सी वीडियो को भी एकदम नेक्स्ट लेवल बना देते हैं। लेकिन इन्हीं साउंड इफेक्ट के लिए लोग हजारों में चार्ज करते हैं। बट डोंट वरी, इन दिस वीडियो आई विल गिव यू 2000 प्लस ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट फॉर फ्री। और ये सारे साउंड इफेक्ट कॉपीराइट फ्री है, तो तुमको कैसे भी यूज कर सकते हो। और इनको डाउनलोड करने के लिए सब्सक्राइब मी एंड चेक आउट कमेंट बॉक्स फॉर डाउनलोड लिंक। हाँ, सब्सक्राइब ध्यान से कर लेना, क्योंकि तुमको वीडियो एडिटिंग और थंबनेल पैक भी तो चाहिए, जिसकी वीडियो जल्दी आ रही है।